तो भाई अपनी गाड़ी में आ चुका है स्टीयरिंग का इशू। मैं एक बार आपको इशू थोड़ा सा रोड में साइड करके समझाता हूँ भाई कि इशू गाड़ी में क्या आ रहा है। अभी भाई स्टीयरिंग अगर मैं मोड़ूँ ना, तो भाई बीच में से कट कट सी आवाज़ आ रही है। अभी उतनी ज़्यादा नहीं आई, थोड़ी देर पहले बीच में अभी बहुत ज़ोर की आवाज़ आ रही थी कट कट की। तो इसे दिखाने जाते हैं भाई अभी मारुति में, देखते हैं क्या उनका कहना है। तो भाई ये मारुति अपन पहुंच चुके हैं। अभी लेफ़्ट लेने के बाद सर्विस सेंटर आएगा। देखते हैं भाई क्या उपाय बताते हैं, क्या होता है कैसे होता है। भाई भीड़ तो हमेशा की तरह ज़्यादा ही है यहाँ पे भी। जैसा कि आपने देखा रोड टेस्ट इसका हुआ, और रोड टेस्ट में जो निकल कर आया वो ये आया कि इसका जो बुश है सस्पेंशन का और स्टीयरिंग का, वो जो है सूख गया है। अब इसका मतलब क्या होता है ये मैंने पूछने की कोशिश की, उन्होंने बताने की मेहनत भी नहीं की, और उन्होंने ये बोल दिया कि इसका जो है खर्चा आएगा, बेयर करना पड़ेगा, वो वारंटी में नहीं बनेगा। भाई हर चीज़ के लिए ना यहाँ पे लड़ना पड़ता है। पिछले बार जो सर्विस सेंटर में मुझे दिक्कत आई थी, गाड़ी मेरी जो अंदर से गंदी रह गई थी, उसके लिए मैंने कंप्लेन करा था। तो जो ये कस्टमर फीडबैक का जो हेड होता है, और उसने बोला था, मतलब उसने बेसिकली ज़बरदस्ती मुझसे एक्सेलेंट रेटिंग ली थी, जो कि मैंने भी अंत में दे दिया कि भाई अब कह ही रहा है इतना तो दे देते हैं। उस बंदे को मैंने फ़ोन करा, कहा भाई ऐसा ऐसा है बात, ये कह रहे हैं कि वारंटी में ये रिपेयर नहीं होगा, इसलिए मैं खिड़की ऊपर कर लूँ। तो फिर मैं गाड़ी दोबारा लेकर के गया वहाँ पर, और फिर उस बंदे से मिला जिसको मैंने फ़ोन किया था, और उसने अभी के लिए तो ये कहा है कि भाई गाड़ी मैं चेक करके बताऊँगा मंडे तक। आज भाई है सैटरडे, अगर आप देख सकते हो, तो वो हमें मंडे को बताएगा भाई कि इसका वारंटी में वो आएगा या नहीं आएगा, और आएगा तो उसने बोला है कि वो ऑर्डर कर देगा। भाई आज है 29 तारीख, और 28 को यानी कि कल ये टोटली जो है बन के आ गया था। इसका जो स्टीयरिंग वाला इशू था उसका मैं आपको वो सुना नहीं पाया एक्चुअल में इशू क्या था। मैंने वीडियो में स्टार्टिंग में दिखाया है थोड़ा सा, तो वो जो इशू था। अब इसके बाद वाली बात तो मैंने बताई जो मुझे बोलने पे मिली, उसमें भी भाई आप देख लो भाई, जब मैं बना रहा था उसमें मैंने डेट बता दिया, और आज देख लो भाई 28 तारीख को ये गाड़ी बन के रेडी हुई है। तो ये चीज़ है कि भाई मारुति में वारंटी में ये चीज़ें मिल तो जाती हैं, और भाई जो चेंज हुआ है पार्ट हुआ, मैं आपको सामने दिखा रहा हूँ, कोई भी बुश वगैरह कुछ चेंज नहीं हुआ है। और हाँ भाई जो पार्ट चेंज हुआ था वो हमें नहीं मिला है, वो पार्ट उन्होंने अपने पास रखा, वो शायद अपनी क्लेम वगैरह के लिए भेजेंगे। तो भाई यही एक्सपीरियंस था भाई। और उसमें एक सैनिटाइजेशन चार्ज इन्होंने ले लिया, पता नहीं कुछ साफ़ जैसा तो नहीं मुझे दिख रहा है, उल्टा धूल ही दिख रही है यहाँ पे, देख लो आप। पार्ट आने में इतना डिले हुआ था, तो मैंने पूछा था भाई कि बलेनो जैसी रनिंग गाड़ी के आपके पास पार्ट क्यों नहीं है। तो इस बात पे उनका ये कहना था कि भाई अगर नेक्सा की सर्विस सेंटर में हम जाएंगे, जो पर्टिकुलर नेक्सा की ही सर्विस सेंटर है, उसमें इसका पार्ट्स मिल जाएगा, लेकिन अरीना में इसका पार्ट नहीं मिलेगा।